वो गाड़ी दिख रही है, ये गाड़ी बोलेरो पावर प्लस जेट एलेक्स है। इसका साउंड थोड़ा सा चेंज हो सकता है और चेंज भी है। इसमें जो वैक्यूम मॉड्यूलेटर है, ये दो वैक्यूम मॉड्यूलेटर रहता है। इसमें एक पाइप खुलने से गाड़ी का साउंड स्मूथ होता है। एक पाइप खुलता है, गाड़ी का साउंड चेंज हो गया। अब ये स्मूथ हो गया, मतलब साउंड ऐसा होना चाहिए। ऊपर लगा के देखता है, फिर फिटिंग कर दिया और साउंड फिर से चेंज हो गया, खोल दिया। अभी ठीक है, स्मूथ है, ऐसा साउंड होना चाहिए। ये लगाने से साउंड चेंज हो जाता है। इसका मतलब हमारा ये वैक्यूम मॉड्यूलेटर जो है ये ख़राब है, ये चेंज करेंगे। और ये वैक्यूम मॉड्यूलेटर बोलता है, ये चेंज करेंगे। इसके लिए साउंड चेंज हो रहा है और इसके लिए गाड़ी का जो पिकअप है, पिकअप भी कम से होगा और ब्लॉक स्मूथ भी मार रहा है ये ख़राब होने से। ये चेंज करेंगे, ये ख़राब है।